नमस्कार। यह वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पसेस के लिए है। आपके डॉक्टर से परामर्श लेकर ही इस दवा का उपयोग करें। दिस वीडियो इज़ फॉर एजुकेशन पर्पसेस ओनली। काइंडली विजिट टू योर डॉक्टर बिफोर टेकिंग दिस मेडिसिन। Welcome back to your own channel. You are watching Dietitian Lakshmi Dr. Vineet and I am your dietitian and master of pharmacy Lakshmi Yadav. हमारे इस चैनल पर हम बात करते हैं फूड्स, मेडिसिन, प्रोडक्ट रिव्यू, डाइट प्लान के बारे में। तो अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब अवर चैनल एंड शेयर विथ योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। आज हम बात करने जा रहे हैं कोरेक्स कफ सिरप के बारे में। जी हाँ, ये कफ सिरप कैसे काम करता है, क्या इसके यूजेस हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट हैं, क्या इसका इंग्रेडिएंट है, इन सब के बारे में आज हम देखेंगे यहीं इसी वीडियो पर, और वो भी बहुत ही सिंपल और इजी लैंग्वेज में। तो बने रहिए हमारे साथ। सबसे पहले देख लेते हैं कि ये जो सिरप है ये कौन सी कंपनी बनाती है। जी हाँ, ये कोरेक्स सिरप है और इसे फाइजर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। ये जो सिरप है ये शेड्यूल एच की ड्रग है, यानी कि इस सिरप को परचेस करने के लिए, खरीदने के लिए आपको डॉक्टर के परामर्श की आवश्यकता है, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन की आवश्यकता है। बात करें इसके जो इंग्रेडिएंट है तो इसमें होता है क्लोरफेनेरामाइन एंड कोडीन। ये जो दोनों हैं, ये दोनों के जो एक्ट हैं, जो कार्य हैं, वो अलग अलग हैं। क्लोरफेनेरामाइन एक एंटीहिस्टामिन ड्रग है और कोडीन कफ सप्रेजेंट का काम करता है। ये सिरप सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ में दिया जाता है। इसके अलावा अगर आपकी नाक से पानी आ रहा है तो भी ये सिरप आपको दिया जाएगा। नॉर्मल जो सर्दी होती है, नाक में खुजली होती है, तो भी ये दिया जाता है। अब इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो सबसे पहला साइड इफ़ेक्ट है नोज़िया, वॉमिटिंग जैसा लगता है, नोज़िया लगता है, डिस्कम्फर्ट लगता है, पेशेंट को नींद नहीं आती। ये सारे इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। ये रहा आज का सारा वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। काइंडली सब्सक्राइब अवर चैनल एंड शेयर विथ योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं। नमस्कार।